आज सुबह महू शहर में जोरदार बारिश शुरू हुई, जो करीब 4 घंटे तक चलती रही। तेज बारिश के कारण महू के साथ आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों के नदी नाले उफान पर आ गए। महू में आज सुबह शुरू हुई मूसलाधार बारिश के कारण जगह जगह जल जमाव की स्थिति बन गई। बारिश के चलते सभी स्थानों के नदी नाले भी उफान पर आ गए। इधर गौशाला घाट के पुल पर भी पानी आ गया। ऐसे में लोगों को आने जाने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। हालांकि नदी पार करते समय लोग पानी के अंदर से ही जाते हुए नजर आए। जब पानी का बहाव तेज होने लगा तो लोगों ने एक दूसरे का हाथ पकड़कर नदी को पार किया। ब्यूरो रिपोर्ट, खबरबान न्यूज, महू।